दोस्तों, अनाहत चक्र हमारे लंग्स को और हार्ट को कंट्रोल करता है। अनाहत चक्र इज द चक्र विच रिप्रेजेंट our internal organs of heart and lungs. If this chakra will not heal properly, if it is weak, then we may get the problem related with the lungs, breathing problems. आपको सांस लेने में तकलीफ हो सकती है। हार्ट से रिलेटेड बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं। Recently, in the last session of Sapta Dhyan 7 Chakra, one of our participants was the Usha Mosam. She was from the Arunachal Pradesh. वो अरुणाचल प्रदेश से थी, उषा मुसांग जी ने, और उन्होंने अपने 7 चक्रा का पूरा कोर्स कंप्लीट किया। एंड इट इज सरप्राइजिंग टू नो यू एवरीवन कि व्हेन अनाहत चक्र गॉट हील, वी हैव डन दैट प्रोसेस ऑन द 5th डे। एक्चुअली अनाहत चक्र हमारे बॉडी का 5th चक्र है। तो ऑन दैट डे व्हेन शी गॉट हील, शी एक्सपीरियंस की वॉट एवर ब्रीथिंग प्रॉब्लम वॉज देयर विथ हर, जो भी उन्हें श्वास लेने की समस्याएं थी और इंटेस्टाइन से रिलेटेड प्रॉब्लम था, वो बहुत ही आराम मिला और उन्हें ठीक लगा। आइए देखते हैं उनका वो फीडबैक वीडियो। लेकिन उसके पहले मैं बताना चाहूंगा कि ये सेशन वापस हो रहा है 23 अक्टूबर से 30 अक्टूबर ऑनलाइन जूम कोर्स। तो डू एवरीवन रजिस्टर योरसेल्फ, ऑल द डिटेल्स आर गिवन बिलो। लेट्स हैव द फीडबैक ऑफ उषा मोसा। ओम नमः शिवाय, जय गुरुदेव। मेरा नाम उषा मोसांग है। हाल ही में मैंने एक कोर्स जिसका नाम है 7 चक्र हीलिंग मेडिटेशन, जो ऑनलाइन हमने किया। ये कोर्स हमारा 7 डेज का था और इसको मैंने ज्वाइन किया था। रीज़न यही था कि मैं बहुत सालों से मेरा 2 प्रॉब्लम्स से मैं जूझ रही थी। मुझको फर्स्ट तो ये है कि मेरा इंटेस्टाइन बहुत सिवियरली इन्फेक्टेड हो चुका था, और सेकेंडली मेरा ये था कि ब्रीदिंग प्रॉब्लम मुझे हुआ करता था। मैं जैसे ही चढ़ाई वगैरह चढ़ती थी, मुझे 10 मिनट में मेरा सांस फूल जाता था। तो मैंने बहुत मेडिकेशन किया, लेकिन कुछ खास फर्क महसूस नहीं हुआ। इसलिए मैंने सुना था कि ये 7 चक्रा हीलिंग मेडिटेशन जो है, ये बहुत नेचुरल वे में ट्रीट करता है विदाउट एनी मेडिकेशन। सो दैट वाज आल्सो माय सेकंड रीजन ऑफ जॉइनिंग दिस कोर्स। तो इस कोर्स के दौरान मुझे बहुत कुछ मेरे में बहुत कुछ इम्प्रूवमेंट मिला within 3-4 days of joining. So it was really stunning for me, and I'm very much impressed, and I'm very much I feel myself very lucky to join this course under the guidance of certified yoga therapist Satish Sharma ji. So I thank him also very much from the core of my heart, and he has given a very beautiful guidance, वेरी ब्यूटीफुल एक्सप्लेनेशन, और उन्होंने इतना डेडिकेशन से हमें सिखाते थे कि हमें कुछ प्रॉब्लम ही नहीं होता था। तो मैं उनको भी बहुत थैंक्स अगेन फिर से बोलना चाहूँगी। अच्छी चीज़ सिखाई इतने शॉर्ट टाइम में और अच्छी तरीक़े से। सो थैंक यू सर, थैंक यू सो मच।